మీ బిజినెస్ ఏదైనా మీ ఊర్లో ప్రమోషన్ చేయాలంటే అది సుమన్ టీవీతోనే సాధ్యం. ఇప్పుడే సంప్రదించండి. హాయ్ వ్యూయర్స్, నేను మీ కావ్య. ఇక ఇయాల నేను నిజామాబాద్ జిల్లాలో ఉండే ఫారెస్ట్ డిపార్ట్మెంట్కి వచ్చేసిన. సో ప్రతిసారి ఏదో ఒక ఆఫీసర్ని మనం ఇంట్రడ్యూస్ చేస్తూనే ఉంటాం కదా, ఇయాల ఇంట్రడ్యూస్ చేసే ఆఫీసర్స్ చాలా స్పెషల్. సో ఇద్దరు కూడా ఫారెస్ట్ డిపార్ట్మెంట్లోనే వర్క్ చేస్తారు. సో వీళ్ళకి నేచర్ అంటే పంచ ప్రాణాలు అనమాట. అందుకని ఏరుకోరు మరి ఫారెస్ట్ డిపార్ట్మెంట్లో వర్క్ చేస్తున్నారు. ఇక ప్రజెంట్ నిజామాబాద్ జిల్లా డిస్టిక్ ఆఫీసర్ మనతో ఉన్నారు, ఫారెస్ట్ ఆఫీసర్ వికాస్ గారు. ఒకసారి మాట్లాడదాం సార్. మంచిగా ఉన్నారు? నేను బాగున్నాను. మీరు బాగున్నారు? మీరు ఎలా ఉన్నారు? నేను కూడా చాలా బాగున్నాను. సో సార్ తెలుగు ఏంది ఇట్లా అనుకుంటున్నారు కదా, ఒకసారి సార్తో ముచ్చట పెడదాం. మనం అసలు ఇక్కడ నుంచి వచ్చారు సార్ ప్రాపర్ ఏంది అండ్ మన నిజామాబాద్ జిల్లా దగ్గర ఫారెస్ట్ దాదాపు 23% ఆఫ్ ఏరియా ఉందన్నమాట. మరి దాన్ని ఎట్లా కాపాడుకుంటూ వస్తున్నారు, ఏమి ప్రోగ్రామ్ చేస్తున్నారు, ఇట్లాంటివన్నీ కూడా తెలుసుకుందాం. సో నిజామాబాద్ ఎట్లా ఉంది? నిజామాబాద్ ఇస్ అ గుడ్ ప్లేస్ టు వర్క్. వీ హ్యావ్ అరౌండ్ యాజ్ యూ టోల్డ్ 23% ఆఫ్ ద ఏరియా ఇస్ ఫారెస్ట్. దట్ ఈస్ రఫ్లీ అరౌండ్ 3 lakh acres. And mostly the forest is of tropical deciduous in nature. What it means is in the summers you will see dry area, but as soon as monsoon come the area will be totally lush green. Oh. Yeah, so that is a specialty of the forest. It's not the forest which we usually imagine like dense and like full of rivers or streams, not like that, but it has its own specialty. There are animals, there are birds which are native to these areas. Oh. Like you will find them here only, not anywhere else. Uh-huh. Like in Telangana when we say. So every forest is an ecosystem. So it is not some forest is good or bad. It's an ecosystem which sustains wildlife, plants, animals, even us it sustains. Sir, meer telugula మాట్లాడుతున్నారు కానీ మీ ప్రాపర్ అయితే తెలంగాణ కాదు. ఏ అంటే తెలుగు రిలేటెడ్ స్టేట్ ఏపీ కావచ్చు, తెలంగాణ కాదని నాకు అనిపిస్తుంది. ఎక్కడ సార్ మీ ప్రాపర్? నేను రాజస్థాన్ నుంచి వచ్చాను. ఓకే, రాజస్థాన్ అనగానే మా అందరికి కూడా డెజర్ట్ ఏరియా గుర్తుకొస్తుంది. సో ఎక్కడ రాజస్థాన్? రాజస్థాన్ బిలాంగ్స్ టు నార్థన్ వెస్టర్న్ పార్ట్ ఆఫ్ ఇండియా. యాజ్ యూ టోల్డ్ లైక్ ఇట్ ఈస్ నాట్ కంప్లీట్లీ డెజర్ట్. ఇట్ ఈస్ ఓన్లీ ద వెస్టర్న్ పార్ట్ విల్ బి డెజర్ట్, అదర్ పార్ట్ విల్ బి లైక్ అగైన్ డ్రై డెసిడ్యూస్ ఇన్ నేచర్. We have, even in Rajasthan, we have evergreen forest will be there. Oh. In Udaipur, if you go, it will be completely lush evergreen forest will be there. Mm. So we have, even if you go to Mount Abu, you will face temperatures which are like below 0 degrees. Aur kya milega aapka special dishes? Aapka toh bahut favorite dish, gevar. Yeah, gevar I like a lot. Kyunki aap mujhe gevar ke baare mein bata rahe. So aur kya special dish hai aapka? The other we have, like Rajasthan is also known for spices. Chili is used for almost everything. Like our curries are very spicy. Hindi mein. Haan, curries bhi bahut spicy hoti hai hamari. And mirchi ki direct hari mirchi ki sabji, mirchi bada, ye sab kafi famous hai. And this samosa kachodi, they are also very famous and they are good. So but sweet or hot aapka pasand kya hai? I think I like both. After coming to Telangana, jab main aaya hu, so mujhe lagta tha ki Rajasthan mein zyada spicy hai, but Telangana is even more spicy. So yahan ka jo mutton biryani, chicken biryani and everything, bagara. So everything very good and now Telangana ka food I really like. So Telangana food aap taste kare sir? Yes. Do you like? Yeah, I like, I love it. Bahut pasand ka cheez kya hai Telangana food mein aapka? I like biryani the most, I think. This biryani and mutton curry I like. Biryani bahut pasand hai aapko? Yes. Aur mutton curry bhi? Yes. So miss kar rahe aap gevar ko? No, see every 4 months main Rajasthan jata hu. So wahan ka bhi dishes again I try and jab main yahan aata hu to yahan ka bhi. So as such missing is not there, but I never thought Telangana food will be so good. Kyunki hamesha ek preconceived notion hota hai ki rice hi hoga aur kuch nahi hoga, but aisa nahi hai. I mean here breakfasts are so good, dosa, idli and this vada, kasarattu. So this pakodi dinner sir. Yeah, mirchi bhaji and all. Taste is ra pakodi, onion pakodi. Ha, onion pakodi I have tasted. Manchi anpichindi. Very good, very good. Telangana lo mem chaala ade saayantram ayyindante mirchi bhaji lo pakodi lo meeku kuda andarki yaad ochindi aa flavor. So avanni kuda manchi cheskondi intam saayantram putta. Murukulu. Murukku I am not able to remember what is that murukku. Murukku at the time of Tyohar Sankranti ke time pe jo banate hain. Sankranti aur Dasra ke time mein hum log murukulu banate hain. Appalu bhi banate hain. Wo actually wo bhi maine khaya hai, it is good, very good snacks. So
वो हम लोगों का त्योहार का स्पेशल डिश है. तेलंगाना में बहुत सारे त्योहारी त्योहार एवरी महीना त्योहारी बन गया. सो अब ये कल्चर को देखे यस यस यहाँ का. और मेरे को ये भी अच्छा लगा कि एवरी फेस्टिवल दे सेलिब्रेट विद लॉट ऑफ एंथुजियाज्म. इवन जैसे यहाँ का बतुकम्मा फेस्टिवल हो गया. सो आई नेवर थॉट दैट इज सो कलरफुल सो डेकोरेट सो मच डेकोरेशन दे विल डू. सो काफी अच्छा है. बोनालू देखे आप? बोनालू आल्सो आई हैव सीन. यस यू आर वेरी व्हेन यू सॉ द बोनालू फर्स्ट टाइम व्हाट इज योर फीलिंग सर? इट्स वेरी गुड. इट्स अ डिफरेंट काइंड ऑफ एक्सपीरियंस. सी राजस्थान आल्सो सो मेनी फेस्टिवल्स विल बी देयर बट दैट्स अ ब्यूटी ऑफ इंडिया. यू गो टू एनी पार्ट यू विल फाइंड समथिंग डिफरेंट and something which you have never thought ki this might also exist. So bahut acha hai and it's a different culture and it's very good. So Nizamabad to kaise lag raha hai aapko? Nizamabad kitne saal se idhar kaam kar rahe hai sir aap? Nizamabad mein 2 saal ho gaye hain mujhe kaam karte hue. It's a acha district hai kaam karne ke liye. Yahan par forest is also good. Nizamabad aur Kamareddy pehle ek hi district hua karta tha erstwhile mein. And many of our forest area agar aap dekhenge Nizamabad aur Kamareddy ka map, सो फॉरेस्ट एरिया दोनों के बॉर्डर पे ज्यादा है. सो वहां से हमें कामरेडी एंड निजामबाद का कोऑर्डिनेशन करना पड़ता है. एंड कोऑर्डिनेशन करना इजी होता है बिकॉज माय वाइफ इज ओनली पोस्टेड एज डिस्ट्रिक्ट फॉरेस्ट ऑफिसर कामरेडी. सो इट इज लाइक वेरी गुड कोऑर्डिनेशन वी हैव. एंड अगर वाइल्ड लाइफ मूवमेंट वहां से होता है, जैसे मान लीजिए कोई लेपर्ड मूवमेंट है, सो वहां से अगर कोई लेपर्ड आ रहा है, सो आई विल गेट द इन्फॉर्मेशन एंड आर स्टाफ कैन ट्रैक इट. कोई भी स्लॉथ बेयर मूवमेंट हो रहा है, सो एलुगुमेंटी जो जिसे बोलते हैं हम, सो बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है यहाँ पे काम करने का. एंड डिफरेंट काइंड ऑफ अपॉर्चुनिटीज, जैसे मैंने पहले निर्मल में काम किया था. सो निर्मल में ट्राइब्स, अगर आप कानापुर साइड जाएंगे तो यू विल फाइंड ट्राइबल पीपल. एंड हेयर ऑल्सो वी हैव ट्राइब्स बट व्हाट हैपन्स इज वहाँ पे टाइगर रिजर्व था तो कुछ डिफरेंट काइंड का एनवायरमेंट होता है. यहाँ पे आप देखें तो आप अर्बन फॉरेस्ट के लिए काफी कर सकते हैं. जैसे हमारे पास में यहाँ पे दो अर्बन पार्क्स हैं, एक निजामबाद में सरंगापुर अर्बन पार्क और आरमूर में अरण्य अर्बन पार्क. सो अर्बन पार्क का कंसेप्ट ये है कि हम जो सिटीजन्स हैं, जो लोग हैं, उनको अर्बन एरियाज में फॉरेस्ट प्रोवाइड करते हैं, जिससे जैसे आपने फॉरेस्ट बेथिंग के बारे में सुना होगा. हम लोग सुने आप और मैडम दोनों भी फॉरेस्ट ऑफिसर्स और फर्स्ट ऑफ ऑल नेचुरल लवर बोलते हैं, सच्ची? या दैट इज ट्रू बिकॉज हम दोनों IFS ऑफिसर्स हैं 17 बैच के. एंड हम लोग अकेडमी में ही मिले थे. उसके बाद में जब ये कार्डर अलॉट हुआ था एंड देन मतलब हमें फॉरेस्ट काफ़ी पसंद है. जैसे कि यहाँ से पास में एक तिप्पेश्वर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, आप अगर महाराष्ट्र की साइड जाएंगे लाइक आदिलाबाद से जस्ट बॉर्डर पे, सेम सेंचुरी. जैसे आप देखेंगे जनरली कोई भी सेंचुरी टाइगर रिजर्व जाता है, लोग अगर टाइगर नहीं दिखता है तो दे गेट डिसअपॉइंटेड कि कुछ नहीं दिखा है. बट हम उस सेंचुरी में अराउंड 12 टाइम्स गए हुए हैं और एक बार भी हमें टाइगर नहीं दिखा. बट हम टाइगर देखने नहीं जाते. जो फॉरेस्ट, इवन अगर कोई बर्ड भी दिख जाता है तो हमें बहुत अच्छा लगता है. एंड माई वाइफ इज वेरी गुड फोटोग्राफर ऑल्सो, वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर. सो मैं तो आई एम लर्निंग ओनली, आई कैन नॉट मैच हर, बट बहुत अच्छा, मतलब वी लाइक फॉरेस्ट, वी लाइक नेचर. सो अच्छा फोटोग्राफ्स भी कीजिएगा मैडम. यस, यू कैन लुक एट द फोटोज व्हिच शी हैज गॉट ऑल्सो, आई थिंक दे माइट बी देयर, आई विल शेयर विद यू. ओह थैंक यू सो मच. तो आपको कैसे लगता है मैडम फोटो खींचे, तो आप भी सीखना चाहिए मैम? यस यस मैं सीख रहा हूँ. यस यस यू आर ऑन द वे, ऑन द वे टू लर्न. व्हेन यू आर गोइंग टू रीच योर गोल देन सर? आई मीन सी देयर इज नो कंपैरिजन बट व्हेनेवर आई एम सेटिस्फाइड कि हाँ अच्छा फोटो लिया है. सो कई कई बार क्या होता है, बहुत बार ट्रायल करने से कोई अच्छा फोटो आ जाता है, मतलब कुछ 100 में से लाइक 2-3 फोटोज अच्छा आ गया. सो आई विल बी हैप्पी बिकॉज वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफी में क्या होता है कि मोमेंट इज वेरी इंपॉर्टेंट. एंड आप वाइल्ड लाइफ को बोल नहीं सकते कि यू स्टे देयर, यू डू समथिंग. So that way, like it is challenging. Natural photos. Yeah. Yes. So it is very challenging, and you have to so much patience is required. Yes. कि एक same position पे बैठ के and you don't know whether something will come out. You have to capture a number of photos. Yes. To get one the best photo from it. Yes. So in naturally कोई भी wife and husband एक ही department में काम करते तो घर में भी वही बात चलता बोलकर सोचते. So वो सच्ची है? नहीं, दैट इज़ नॉट ट्रू. क्योंकि आई मीन जैसे कि हम मोस्ट ऑफ द टाइम, जैसे मान लीजिए अभी बात लंच के टाइम पे अगर बात कर रहे हैं, सो मे बी पहले मीटिंग हुआ, उसका थोड़ा कुछ डिस्कस हुआ, लेकिन देर आर सो मेनी अदर थिंग्स टू डू. जैसे कि वी हैव वन स्मॉल बेबी ऑल्सो जो 9 मंथ का है. सो लाइक उसकी केयर में वॉट ऑल वी हैव टू डू, वॉट ऑल अदर फ्यूचर प्लान्स आर देयर, या फिर कहाँ पर ट्रिप प्लान कुछ करना है,
सो ऑल दिस थिंग्स डिस्कशन हैपन, पूरे टाइम ये डिस्कशन नहीं होता है, थोड़ा बहुत तो चलेगा, थोड़ा बहुत तो हाँ इट इज देयर एंड एक्चुअली इट इज वेरी गुड बिकॉज सी कभी कभार क्या होता है कि अगर आप दो डिफरेंट डिपार्टमेंट से या कहीं से हैं सो अदर पर्सन माइट नॉट अंडरस्टैंड वो सिचुएशन जो या वो बता रहा है, वी कैन इजिली रिलेट टू, क्योंकि हम वही काम कर रहे हैं तो इजिली रिलेट हो जाता है, ज्यादा बेटर अंडरस्टैंड कर सकते हैं और ज्यादा बेटर रहता है. तो ये तो धूप का सीजन है तो फॉरेस्ट में कैसे अरेंजमेंट्स हैं एनिमल्स के लिए, क्या क्या अरेंजमेंट्स करे थे आप, कैसे चल रहा वो काम? सो एज आपने राइटली बोला कि जो समर सीजन होता है वो बहुत डिफिकल्ट सीजन है फॉर फॉरेस्ट वाइल्ड लाइफ दोनों के लिए. सो समर में क्या होता है, इन जनरल फूड एंड वाटर का स्कार्सिटी होता है. सो एनिमल्स जनरली अडेप्टेड होते हैं कि कम वाटर में भी सस्टेन करने के लिए. लेकिन अभी जैसे हम देख रहे हैं कि क्लाइमेट चेंज हो रहा है, ग्लोबल वार्मिंग हो रहा है, सो हीट बहुत ज़्यादा बढ़ गई है. मतलब अभी जैसे ये अमंग द वार्मेस्ट ईयर है अभी, सो उसके लिए वो कोप करने के लिए इट्स चैलेंजिंग फॉर देम. सो हम लोग क्या करते हैं कि एक समर एक्शन प्लान हम बनाते हैं. तो हमारी जितनी भी वाटर होल्स हैं, लाइक फॉरेस्ट में देयर विल बी एरिया सॉसर पिट होते हैं, परकुलेशन टैंक, चेक डैम, इनका काम क्या है, वाटर को स्टोर करना. सो ये बिफोर द समर सीजन भी हमने बनाया हुआ होता है एंड सम हर साल हम बनाते हैं एंड पुराने भी हैं. सो उसमें क्या होता है कि वाटर नेचुरली स्टोर होता है. सो अभी बोलिए आप निजामबाद में 23% ऑफ फॉरेस्ट एरिया, सो कौन कौन सा जानवर है, वाइल्ड लाइफ का प्रोटेक्शन कैसे चल रहा है, कुछ आइडेंटिफाई करें रेयर बर्ड्स को कुछ आप इधर. ओके, सो निजामबाद में फॉरेस्ट के अलावा भी मैं आपको एक जगह बताना चाहूंगा, आप नंदीपेट का आपने नाम सुना होगा. सो ये नंदीपेट जो अपना SRSP बैकवाटर्स है, सो वहाँ के बैकवाटर्स में क्या होता है, जब वाटर रिसीड होता है समर्स में, सो काफी सारे वहाँ पे डियर जो जिंका जिसे हम बोलते हैं, सो कृष्ण जिंका जो ब्लैक बक हो गया, सो आपकी ह्यूज पॉपुलेशन दिखेगी. और सिर्फ ये एनिमल्स ही नहीं, वहां पर बर्ड्स लाइक आपको फ्लेमिंगोज दिखेंगे, ठीक है, यूरेशियन क्रेन देखने को मिला था. सो वहां पर आप उसकी अगर फोटोज आपके यहाँ पे गेस्ट हाउस में वी हैव डिस्प्लेड एक गैलरी बनाया है, आप वो भी एक बार देख सकते हैं. वहां पे डिफरेंट डिफरेंट बर्ड्स की फोटो है, रिवर टर्न हो गया. सो बहुत अच्छी जगह है, ये आउटसाइड फॉरेस्ट है. ऐसे ही फॉरेस्ट में कई जैसे लिंगम चरवू हो गया एक आरमूर में, सो वहां पे बहुत सारे बर्ड्स हैं जो मतलब यहाँ पे निजामबाद में दिखते हैं. ओके, सो अब तो एक महीना रहेगा धूप, उसके बाद रेनी सीजन स्टार्ट होगा. कुछ सीड्स के लिए कलेक्शंस और कुछ सीड बॉल्स और फॉरेस्ट को भी हम लोग अब अभी बोले प्रोटेक्ट करना है, सो फॉरेस्ट में ग्रीनरी बढ़ाने के लिए कुछ प्लान्स चल रहा. ओके, सी जैसे हमारा जो मेन गोल होता है, फर्स्ट इज फॉरेस्ट प्रोटेक्शन, दूसरा फॉरेस्ट रिजुविनेशन, और जो प्लांट्स लगाएं वो मिक्स स्पीशीज हो. ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक ही हमने कोई स्पीशीज लगा दिया, जैसे टिक लगा दिया, ऐसा नहीं है. हम लोग उसमें करेंगे कि फाइकस स्पीशीज लाइक रावी, मर्री, जूवी हो गया, ठीक है, सो डिफरेंट डिफरेंट स्पीशीज, बैम्बू हो गया, सो ये हम लगाएंगे जिससे डाइवर्स इकोसिस्टम हो. क्योंकि जैसे एक एनिमल है, हम लोग हैं, जैसे डिफरेंट डिशेस अपन खाते हैं, ऐसे एनिमल के लिए डिफरेंट हर प्लांट एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है. सो डिफरेंट डिफरेंट एनिमल का डिफरेंट डिफरेंट डाइट्स है, उसको हम निषेव करके बोलते हैं, इकोलॉजिकल निषेव. सो इसलिए हम इंश्योर करते हैं कि डिफरेंट, जैसे क्या होता है कि अगर मान लीजिए कोई फॉरेस्ट में बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी ऑफ एनिमल है, मतलब मान लीजिए कि कृष्ण जिंका है, लुगुबंटी है, पंदी है, सो डिफरेंट डिफरेंट अगर एनिमल है तो वो फॉरेस्ट स्टेबल है, स्ट्रॉन्ग फॉरेस्ट है, तो उसको वो अगर क्या होगा, टेम्परेचर बढ़ेगा, कुछ होगा, तो भी सस्टेन कर जाएगा. लेकिन अगर जैसे कोई फॉरेस्ट है जिसमें एक ही जानवर है, एक ही तरह का जानवर है, सो देन वो सस्टेन नहीं कर पाएगा. इसी तरीके से अगर हम डिफरेंट डिफरेंट स्पीशीज लगाएंगे तो वो फॉरेस्ट सस्टेन करेगा, वो प्लांटेशन सस्टेन करेगा. तो और एक भी प्रॉब्लम है जानवरों का, नहीं तो बर्ड्स का, जो भी फॉरेस्ट का नियर जो भी विलेजेस है, तो विलेजेस को कितना अवेयरनेस है कि उनको प्रॉब्लम नहीं, दिक्कत नहीं करना, उसको हंटिंग नहीं करना बोलकर, क्योंकि मोस्ट ऑफ द विलेजेस डिपेंड्स अपॉन द फॉरेस्ट फॉर देयर फूड. मैं आपको इसका यूज्ड टू हंट द बर्ड्स और अ रैबिट लाइक दैट दे यूज्ड टू डू, सो हाउ इज अवेयरनेस. सो अवेयरनेस में काम करने की और जरूरत है. मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ. अभी 3 महीने पहले यमचा तांडा में एक पुली आया था, चिरुता पुली, दिस लेपर्ड जिसको बोलते हैं. सो वहाँ पे लोग काफी स्केयर थे क्योंकि 2 गोट्स हो गए, उनको उसने किल भी कर दिया था, गांव की जो गोट्स हो गई. सो काफी लोग स्केयर भी थे कि बच्चे भी हैं गांव में, लोग भी फील्ड को नहीं जा रहे हैं, तो ये ऐसा सिचुएशन था. फिर हमारे ऑफिसर्स, जो रेंज ऑफिसर हो गया, सेक्शन ऑफिसर, बीट ऑफिसर, ये फील्ड पे गए, उन्होंने गांव वाले से बात करी, उनको पूरा समझाया कि
गांव वाले भी काफ़ी एजिटेटेड थे उस टाइम कि हम लोग लेपर्ड को किल कर देते, हम लोग ये कर देते. सो क्योंकि जेन्युइन केस है उनका, क्योंकि दे आर आल्सो वरीड, बहुत डर गए शायद, डर गए मुझे नहीं पता, पर जो भी बात मुझे आप बोल रहे वो सुनकर मुझे लग रहा कि उन लोग बहुत डर गए. राइट राइट. सो जैसा आपने बताया कि यही सिचुएशन हुआ था वहाँ पे, काफी डर गए थे और वो वरीड भी थे अपनी सेफ्टी सिक्योरिटी को लेकर और उनका ऑक्यूपेशन जैसे एग्रीकल्चर इफेक्ट हो रहा है. सो लेकिन हमारे ऑफिसर्स वहाँ पर गए और विलेज से बहुत अच्छा कोऑपरेशन मिला हमें वहाँ पर. सो उसके बाद में हमने एनिमल को ट्रैक किया. ट्रैक करने के बाद में हमने लोकेशंस आइडेंटिफाई करी कि कहाँ कहाँ पे ज़्यादा आ रहा है. वो दो दिन का ये हमने ट्रैकिंग करी, पूरी पेट्रोलिंग करी, उसका जो स्कैट होता है उसको देख के डायरेक्ट एविडेंस, गाँव वाला का पूरा कोऑपरेशन रहा उसमें. उसके बाद में हमने परमिशन मांगी फॉर उसको केज ट्रैप करने के लिए. सो उसको वो जैसे ही परमिशन आई हमने केज मोस्ट प्रॉबेबल लोकेशन की यहाँ पर आता है वहाँ पर रखा और वो एनिमल वहाँ पे ट्रैप हुआ और उसके बाद में हमने उसको अमराबाद टाइगर रिजर्व में भेज दिया. नाउ ये एक अच्छा एग्जांपल था जिसमें हमने बैलेंस किया कि एनिमल भी सेफ रहा, गांव वाले भी सेफ रहे और हमें लोगों की प्रॉब्लम्स को भी समझना है, एट द सेम टाइम हमें इंश्योर करना है कि एनिमल भी सेफ रहे. तो उसके लिए क्विक एक्शन, लोगों की अवेयरनेस और बहुत अच्छा सपोर्ट मिला. सो ऐसे ही पूरे डिस्ट्रिक्ट में हम लोग अब अवेयरनेस करते रहते हैं कि अगर आपको कोई भी दिख रहा है तो हमें इन्फॉर्म करिए, जिससे जैसे ही आप अगर हमें इन्फॉर्म करेंगे हम टीम को भेज के वहाँ पे पेट्रोलिंग करा के GIS टूल यूज करके. जैसे हमारे यहाँ पे निज़ामबाद में एक फॉरेस्ट कंट्रोल सेंटर है. सो उसमें क्या करते हैं, हम पूरे स्टाफ का मूवमेंट ट्रैक करते हैं. तो जैसे मान लीजिए कोई स्टाफ है जो आज कोई बीट ऑफिसर है वो फूड पेट्रोलिंग पे गया, तो वो फूड पेट्रोलिंग किया, उसने देखा कि यहाँ पर एक लेक है, यहाँ पर उसने किसी का स्कैट देखा, यहाँ पर उसने एल्गू बंटी देखा, वो पूरी ऑब्जर्वेशन रिकॉर्ड करके मोबाइल में हमें भेज देता है. तो उसका KML यहाँ पे उसमें ट्रैक हो जाता है. सो ऐसा हर दिन होता है. तो जब हर दिन होता है तो हर 15 डेज पे हम मीटिंग बुलाते हैं और हम हमारे ऑफिसर से डिस्कस करते हैं कि सी ये वाले एरियाज में ये इश्यूज है, मे बी एनक्रोचमेंट का प्रॉब्लम है, मे बी कुछ सैंड माइनिंग हो रहा है या फिर कुछ यहाँ पे टिम्बर का कुछ इशू होगा या वाइल्ड लाइफ का हमें प्रोटेक्शन करना है. तो उस टाइम पे हम बैठ के स्ट्रैटेजी बनाएंगे कि हम आगे कैसे टैकल करना है. सो ये हम टेक्नोलॉजी को कैसे हमारे फॉरेस्ट प्रोटेक्शन में, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन में यूज कर रहे हैं उसका एग्जाम्पल. सो ఇది నిజామాబాద్ జిల్లాలోండే ఫారెస్ట్ ని ప్రొటెక్ట్ చేయడానికి అధికారులు అడుగుతున్న తిప్పలు అండ్ దానికి సంబంధించిన యాక్షన్ ప్లాన్. ఇక ఇవాళ ఇంటర్వ్యూ చూసిన తర్వాత మీకు చాలామందికి అసలు ఫారెస్ట్ ఏరియాకి వెళ్ళేటప్పుడు ఎంత స్పీడ్ లిమిట్లో వెళ్ళాలి అని తెలిసి ఉంటుంది. అండ్ దాంతోపాటు కేవలం మనం మొక్కలని చెట్లని వృక్షాలను మాత్రమే కాపాడనులం కాదు, దానిపైన ఉండే ఎన్నో జీవరాశులను కూడా కాపాడనులం అవుతాం. అందుకని ఇప్పటి నుంచి మనం కూడా ఫారెస్ట్ ఏరియాలకి వెళ్ళి పోతున్నాము అంటే కొంచెం మన స్పీడ్ కంట్రోల్ చేసుకొని పోదాం, ఎందుకంటే దానివల్లనే చాలా జంతువులకి హాని కలగకుండా ఉంటుంది, మనం కూడా చాలా సేఫ్గా సెక్యూర్డ్గాతో పాటు అట్లా మెల్లగా వెళ్ళేటప్పుడు ఏదో ఒక బర్డ్ లేదంటే వన్య ప్రాణులను కూడా చూసే అదృష్టం మనం కూడా కలుగుతుంది. సో ఇది ఇవాళ మా నిజామాబాద్ జిల్లా దగ్గర ఉండే ఫారెస్ట్ ఆఫీసర్తో ఉన్న ముచ్చట్లు. మళ్ళీ ఇంకొక ఆఫీసర్తో మళ్ళా కలుద్దాం. సో నేను మీ కావ్య, సుమన్ టీవీ, నిజామాబాద్.